हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल वीआर के ब्लॉग। तो जिसने हमारे चैनल देख रहे हैं तो कृपया सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। और देखते हैं अभी हम लोग क्या कर रहे हैं। तो अभी हम लोग बनाने वाले हैं एक कागज़ की एरोप्लेन, मतलब पेपर एरोप्लेन। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हेलो गाइस, देखिए ये हमारे पास ड्राइंग बुक की पेपर लिए हैं। एयरप्लेन तो इधर आइए। ये एयरप्लेन है, देख सकते हैं रोड पे जाके रहा है। गाइस वहाँ पे एक वो दुकान पास रेड बाइक खड़ी है ना, वहाँ जाके एकदम गिरी है। देख सकते हैं गाइस, वहाँ पे जाके गिरी है। आपको दिख रही है कि नहीं दिख रही है, पर वहाँ जाके गिरी है। अभी मैं थोड़ा देर में इसको लेके आऊँगा। तो अभी चलते हैं नीचे। तो हेलो गाइस, अभी हम लोग छत पर से आ गए। तो फिर हम लोग का वो एयरप्लेन गिरेगा तो हम लोग जाकर ले लेंगे। और डॉगी हम लोग को भौंक रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल वीआर के ब्लॉग को, और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और लाइक कीजिए हमारे वीडियो को, और कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए न्यू वीडियो ला पाएँ। और सब्सक्राइब करके उसके बगल में घंटी वाला ऑप्शन को दबा के ऑल का नोटिफिकेशन